अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पहले बड़े ब्रीडर जोड़ों का, फिर बच्चों का और फिर बहुत छोटे बच्चों का शौक करवाता हूँ इस वीडियो में। ये ब्रीडर हैं और कुछ इनमें उड़ाई वाले भी कटे हुए पड़े हुए हैं। ये लाल सर वाला नर और वो उसकी लाल सर वाली ये मादी, इन दोनों का पेयर है, दोनों कटे हुए हैं। बहुत अच्छे और सही परवाज़ी कबूतर हैं। आज सारे कबूतरों का आपको शौक भी करवाते हैं। ये पूरी छत है एक, वो सेल हो रही है। राब्ते के लिए मैं अपना नंबर नीचे दे दूंगा, आप रब्ता कर लीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि अगली वीडियो जो है मज़ीद वीडियो भी आप तक पहुंच सकें। क्योंकि जो ही छत आती है मैं उसकी वीडियो लगा देता हूं और पहले कॉन्टैक्ट नंबर लिख देता था, अब यूट्यूब की पॉलिसी की वजह से कॉन्टैक्ट नंबर नहीं लिख रहा। जिसने रब्ता करना होगा कमेंट्स में रब्ता कीजिएगा। ये सारे बड़े कबूतर, ये पूरे एक ही घर की छत है। अभी तो खुडे के तक दिखा रहा हूँ, फिर मैं जाले वाले उड़ाई वाले जो कबूतर हैं उनकी भी दिखाऊंगा, फिर बच्चों की भी दिखाऊंगा और फिर बहुत छोटे बच्चे हैं उनके भी दिखाऊंगा। ये सारे जोड़ों वाले थे। अभी मैं आपको जाल वाले कबूतर दिखाता हूँ। ये बच्चे हैं जो ताज़े ताज़े तैयार हुए हैं, कली कली के भी शायद अभी नहीं हुए। ये सारे तैयार बच्चे हैं जो कली कली के या सारे। ठीक है, ये सारे बच्चे हैं। अभी मैं उड़े हुए कबूतरों का आपको दिखाता हूँ। ये उड़े हुए कबूतर हैं सारे, सारों को रंग लगा हुआ है, अच्छी परवाज़ें हैं। अब बेचने वाला तो कहता है कि शाम शाम तक की परवाज़ें हैं, लेकिन शौकीन बंदा देख के पहचान जाता है कि कितनी इनकी परवाज़ें होंगी। सारे लगे हुए तैयार कबूतर हैं, बड़े कबूतर हैं, सारे छत के लगे हुए हैं। क्योंकि पूरी छत सेल हो रही है, इस वजह से ब्रीडर भी बीच में ही हैं, ताज़े बच्चे भी बीच में ही हैं, ये तैयार कबूतर भी बीच में ही हैं और बहुत छोटे बच्चे भी बीच में हैं। ये सारे वो कबूतर हैं। अभी मैं आपको छोटे बच्चों की वीडियो दिखाता हूँ। ये छोटे बच्चे हैं जो खुडे से बाहर निकलना अभी सही तरीके से शुरू उन्होंने नहीं किया। माँ बाप से भी दाना पानी ले रहे हैं और ख़ुद भी थोड़ा बहुत दाना खाने की कोशिश कर रहे हैं। ये सारे छोटे बच्चे हैं। ये पूरी एक ही छत है और जिसने लेनी हुई इनबॉक्स में रब्ता करे, बेशक कमेंट्स में रब्ता कर ले, उसको रिप्लाई कर देंगे और उसका कॉन्टैक्ट नंबर अपना लिख दे, रब्ता करेंगे इंशाल्लाह। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, आगे दोस्तों को भी फॉरवर्ड कीजिएगा जिसको ये कबूतर वगैरह चाहिए हों। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।